अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और मेडिसिन लाया हूँ जिसका नाम है एसीफाइल। ये बच्चों के लिए खांसी का बहुत अच्छा शरबत है और इसकी प्राइस है जो आपको मिलेगी 80 रुपीज़। आपको 80 रुपीज़ में आपके करीबी के किसी भी मेडिकल स्टोर से ये मिल जाएगा। और बाकी ये इसका थोड़ा सा कंपोजिशन और वगैरह वगैरह लिखा हुआ है। अल्लाह हाफिज़।